हेलो गाइस, राधे राधे। कैसे हैं आप? तो देखिए, आज हम कुकर साफ करने जा रहे हैं। कुकर तो नॉर्मली है, मेन तो ढक्कन का होता है। तो ये देखिए ढक्कन, इसकी सीटी को हम खोलते हैं और इसे साफ करेंगे। दूसरा ये रबड़ साफ करेंगे। ये रबड़ साफ, और तीसरा ये है ना सीटी का, इसमें क्या करेंगे, ये हमारे पास बड़ी सुई है, इसको हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए पार हो गई। उसके बाद में ये होते हैं ना, इधर छोटे छोटे छेद से इसमें डाल देंगे। इस तरह से हम अपने कुकर की सीटी की अपने आप ही सेफ्टी कर सकते हैं। तो देखिएगा, ये कई बार हम उड़द की दाल बनाते हैं, मूंग की दाल बनाते हैं छिलके वाली, तो उसके छिलके इसमें फंस जाते हैं। तो उन्हें निकालने के लिए हमारा कुकर काफ़ी पुराना हो चुका है, पर अभी तक इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, क्योंकि बीच बीच में हम जब दाल वगैरह बनाते हैं तो इसको इसी तरह से साफ कर देते हैं। ये भी बड़ी सुई रखी है तो हमने, अब हम इसको इस तरह से साफ करेंगे। और ना ही इसकी रबड़ चेंज हुई है अभी तक, क्योंकि हम रबड़ को हमेशा इसी में साफ करके तो उसके लगा देते हैं, हम रबड़ को अलग नहीं हटाते हैं। तो ये देखिएगा, हम सीटी भी साफ कर लेंगे। और इस तरह से ये सारा ही हम साफ करते हैं कुकर को। वैसे तो डेली एक बार इसमें कर दो साफ, कोई परेशानी नहीं है। तो ये देखिएगा हमारा कुकर को किया साफ। इस तरह से हमने अपना साफ कर दिया कुकर। तो ना तो इसमें से कभी लीकेज होती है और ना ही इसमें कोई प्रॉब्लम आई है अभी तक। तो देखिएगा, इस तरह से एक बार धो के दोबारा से सुई डाल दो। आपके पास पतली सुई है, पतली डाल दो, पतली तो और आराम से चली जाएगी। ये देखिएगा, तो इसके होल सारे साफ हो चुके हैं। और ये देखिएगा इस तरह से, ये देखिए साफ हो गया। तो फ्रेंड्स देखिए, कुकर अपने हाथ में है। कुकर की सेफ्टी जितनी करोगे उतना अच्छा चलेगा कुकर। बाकी और कुछ नहीं है, सिर्फ यही है, सारा सीटी का ही खेल है इसके अंदर। तो ये देखिए, हमने सीटी धो दी और इसको दोबारा से उसी तरह से लगा दिया। और अब हम कुकर को इस तरह से पोंछ देंगे ढक्कन को, और रबड़ को भी पोंछ देते हैं। और दोबारा से इसी में फिट कर दिया। इससे क्या होता है, ये अपनी शेप में जैसी है वैसी ही बनी रहती है। इधर उधर डालने से क्या होता है, किसी बर्तन के नीचे आ गई या वैसे टांगती लंबाई में आ गई तो देखिए फिर ये रबड़ खराब हो जाती है। ये हमारा ढक्कन साफ हो गया। तो बाय बाय, राधे राधे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।